आज मैं आपकी रिक्वेस्ट के ऊपर सिखाने वाला हूँ आईफ़ोन की रिंगटोन प्ले करना अपने पियानो के ऊपर। बिल्कुल ईज़ी है प्ले करना। तो चलिए वीडियो कर दें स्टार्ट। तो ये सबसे पहले स्टार्ट होगी यहाँ से। सबसे पहले मैं आपके सामने प्ले करके दिखाता हूँ फर्स्ट पार्ट। ऐसे कुछ इसका फर्स्ट पार्ट है। सेकंड पार्ट में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है बिल्कुल भी। तो चलिए फर्स्ट वाला पार्ट सीखते हैं सबसे पहले। अब इसके बाद हम सेकंड पार्ट सीखते हैं। चलिए एक बार कंप्लीट प्ले करते हैं। वीडियो पसंद है तो लाइक करना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। तब तक के लिए बाय।